एक शिकारी चिड़ियाघर में जानवरों को किडनैप करने के लिए आया और उसने मगरमच्छ के मुंह को बंद करके उसको जोर लगाकर उठाया और उल्टा कर दिया। फिर उसके पेट को सहलाकर उसे सुला दिया। तभी ऊपर खड़ा गार्ड उसको देखकर बोला, ये क्या कर रहा है? और उनमें से एक उतरकर नीचे आया। शिकारी उसके मुंह की मशीन हटाई और मगरमच्छ के मुंह पर लात मारकर चला गया। तभी गार्ड आया तो मगरमच्छ की नींद खुल गई और उसने गार्ड को खाने के लिए मुंह खोला। गार्ड पीछे हटा और उसने जैसे ही दोबारा मुंह खोला, गार्ड ने दोनों हाथों से उसके मुंह को बंद कर दिया। उसने मगरमच्छ को उठाने का प्रयास किया तो मगरमच्छ ने गार्ड को दबोच लिया। शिकारी उस महिला के पास पहुंचा और उसे पकड़कर अपने साथ ले जाने लगा। तभी शिकारी बाहर और महिला तेंदुए के पिंजरे में घुस गई। थोड़ा आगे चले तो शिकारी खुश हो गया। महिला को तेंदुए ने घेर लिया। महिला पिंजरे के सरिये से लटक कर तेंदुओं को पैरों से भगाने लगी। फिर एक गार्ड मगरमच्छ के पास से जाने लगा। तभी मगरमच्छ ने दबोच लिया। उसके पास से एक एनर्जी डिब्बी गिरी जिसे पीकर वह गुस्से में खड़ा हुआ। उसमें अब ताकत आ चुकी। जैसे ही मगरमच्छ उसके पास आया, उसने एक ही घूंसे में मगरमच्छ को दूर फेंक दिया। शिकारी एक नई पोशाक ली, उसको पहन लिया। तभी गार्ड आया तो शिकारी ने उसको पिंजरे में जाने से रोक दिया। गार्ड ने शिकारी को एक घूंसा मारा। क्या गार्ड जानवरों की रक्षा कर पाएंगे? पार्ट 2 देखना होगा।